एक और डेथ जो नेचुरल लगता है लेकिन नेचुरल है नहीं। यहाँ पर जो फैमिली बहुत साल पहले रहती थी, उनमें भी एक लड़की थी, जेनी। When a person dies an unnatural death, the soul is trapped in between universes. क्या है इस बॉक्स में? और इन तीनों डेथ्स में एक ही चीज कॉमन है। मैंने देखा आपने क्या किया, कि मैं किसी को नहीं बताऊंगी। कमाल है यार, तुम जिससे भी बात करती हो वो मर जाता है। तुम्हारी लाइफ तुम्हारी कहाँ है? और करीब मुक्ति मिलेगी। द घोस्ट ऑफ सुल्तानपुर। तुम्हें भूत कहाँ मिलेगा? तेरे घर पे। क्या मैं सस्पेक्ट हूँ?